क्यों? Mother तो गाइस स्वागत है आपका हमारे एक और नए इंस्टाग्राम रील्स के एडिटिंग ट्यूटोरियल में। और इसमें बेसिकली ये होता है कि पहले आपके बचपन की फोटो आती है, फिर गन साउंड चलता है और फिर फोटो चेंज होती है, जैसा कि आपने प्रीव्यू में देख लिया होगा। और ये अभी इंस्टाग्राम रील्स पर काफी ट्रेंड कर रहा है। और अगर आप भी इस ट्रेंड पर वीडियो बनाते हो तो आपके रील्स वीडियोस के वायरल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप इस साउंड पर वीडियो कैसे क्रिएट कर सकते हो, ये जानने के लिए वीडियो के साथ एंड तक बने रहना। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर देना। और अब बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सो गाइस, तो यहाँ पर हम केवल 2 फोटोज की रील्स वीडियो नहीं बल्कि 19 फोटोज की रील्स वीडियो क्रिएट करने वाले हैं, जिसमें एक फोटो आपके बचपन की और फिर 2 ओल्ड फोटोज और इसके बाद 16 लेटेस्ट ट्रांसफॉर्म फोटोज। आपको इस तरह से फोटोज सेलेक्ट करनी है और इसके लिए आपको काइनमास्टर को ओपन कर लेना है। और इस वाले काइनमास्टर को आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके इंस्टॉल कर सकते हो। तो काइनमास्टर को ओपन करने के बाद क्रिएट न्यू पर क्लिक करना है और 9:16 वाला रेशियो सेलेक्ट करना है और स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और इंपोर्ट प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। और डिस्क्रिप्शन में मैंने इस वीडियो के बिटमार्क प्रोजेक्ट का लिंक दिया है, तो वहां से आपको इसे डाउनलोड करके इंपोर्ट कर लेना है। प्रोजेक्ट इंपोर्ट करने के बाद अब आपको इस ब्लैक वॉलपेपर को डिलीट कर देना है और मीडिया के ऑप्शन पर क्लिक करके गैलरी से आपको अपनी एक बचपन की फोटो और 2 पुरानी फोटो को ऐड करना है। इसके बाद आपको अपनी 16 लेटेस्ट फोटोज को ऐड करना है और आप चाहो तो आप अपने अकॉर्डिंग भी फोटोज को ऐड कर सकते हो। फोटोज ऐड करने के बाद अब आपको इस रील्स वीडियो के म्यूजिक को इम्पोर्ट करना है और इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, तो वहां से आप इसे डाउनलोड करके इम्पोर्ट कर सकते हो। ऑडियो ऐड करने के बाद अब आपको फोटोज को जो है बीट के अकॉर्डिंग सेट करना है। और आपकी आसानी के लिए मैंने इस प्रोजेक्ट में बीट्स को मार्क किया हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इन पर्पल मार्क्स को, ये बीट्स के मार्क है। आपको इनके हिसाब से फोटोज को ट्रिम करना है। तो इसके लिए सिंपली आपको बीट के मार्क पर क्लिक करना है, फिर फोटो पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको कैंची वाले आइकन पर क्लिक करना है और इसके बाद ट्रिम टू राइट ऑफ प्लेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फोटो का जो पार्ट पर्पल मार्क के बाहर है उसे ट्रिम कर देना है। और आपको इसी तरह से बाकी की सभी फोटोज को ट्रिम करके बीट के अकॉर्डिंग सेट कर लेना है। फोटोज को बीट्स के अकॉर्डिंग सेट करने के बाद अब इनमें क्लिप ग्राफिक्स को अप्लाई करना है। और इस वीडियो को क्रिएट करने में जो भी क्लिप ग्राफिक्स यूज हुए हैं वो अगर आपके पास नहीं है तो आपको ऊपर आई बटन में एक वीडियो मिल जाएगी, हाउ टू इंस्टॉल क्लिप ग्राफिक्स इन काइनमास्टर, आप वो देख सकते हो। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर देना। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट फोटो में बॉम्ब सफे का 3 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। इसके बाद सेकंड और थर्ड फोटो में इन एनिमेशन का 2 और 9 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। फिर फोर्थ फोटो में कॉल मी डीजे का 4 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। इसके बाद फिफ्थ फोटो में इन एनिमेशन का 10 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। इसके बाद सिक्स्थ फोटो में कॉल मी डीजे का 4 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। फिर 7 और 8 नंबर फोटो में स्वीट लाइज का 4 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। और 9 नंबर फोटो में कॉल मी डीजे का 4 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। और 10 नंबर फोटो में इन एनिमेशन का 2 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। 11 नंबर फोटो में कॉल मी डीजे का 4 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। 12 और 13 नंबर फोटो में इन एनिमेशन का 5 और 6 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। चौदह नंबर फोटो में कॉल मी डीजे का 4 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। फिर 15 नंबर फोटो में इन एनिमेशन का 10 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। 16 नंबर फोटो में कॉल मी डीजे का 4 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है।
17 और 18 नंबर फोटो में स्वीट लाइट का 9 और 11 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। और अब लास्ट 19 नंबर फोटो में कॉल में डीजे का 4 नंबर वाला क्लिप ग्राफिक अप्लाई करना है। अब सभी फोटोज में क्लिप ग्राफिक्स को अप्लाई करने के बाद अब आपको स्नो पार्टिकल वीडियो और ब्लू इफेक्ट वीडियो को इंपोर्ट करना है। तो इसके लिए आपको लेयर के ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर मीडिया में जाना है और डिस्क्रिप्शन में मैंने ब्लू इफेक्ट वीडियो का लिंक दिया है, वहां से आपको इसे डाउनलोड करके इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करने के बाद आपको इसकी साइज को एडजस्ट कर लेना है और ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में जाकर इसे स्क्रीन पर सेट कर देना है। इसके बाद आपको फिर से लेयर के ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर मीडिया में जाना है और डिस्क्रिप्शन में मैंने स्नो पार्टिकल वीडियो का लिंक दिया है, उसे भी डाउनलोड करके इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करने के बाद इसकी साइज को एडजस्ट कर लेना है और ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में जाकर इसे स्क्रीन पर सेट कर देना है और इसकी ओपेसिटी को 50 तक कर लेना है। इसके बाद यहाँ हमारी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, अब इसे एक्सपोर्ट कर लेना है।